एक हरे भरे जंगल में एक प्यारी सी बच्ची की मुलाकात एक नन्हे से हाथी से हुई। दोनों धीरे धीरे साथ चलने लगे। हंसते खेलते नन्हे हाथी ने अपनी सूंड से पानी उछाला और बच्ची खिलखिलाकर हंस पड़ी। जब हल्की बारिश होने लगी तो दोनों साथ खड़े रहे, सुरक्षित और खुश महसूस करते हुए। और जब आसमान में इंद्रधनुष निकला तो दोनों मुस्कुरा उठे, क्योंकि उनकी दोस्ती हमेशा के लिए बन चुकी थी।